दोस्तों नमस्कार। तो आज की हमारी इस हेल्पफुल वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप एक साउंड सर्विस का काम करते हैं तो आपके सामने भी हमिंग की प्रॉब्लम आई होगी। तो हमिंग की प्रॉब्लम जो आती है, तो कुछ भाई क्या करते हैं कि वो समझते हैं कि मेरा एम्पलीफायर खराब है, कुछ समझते हैं मेरा मिक्सर खराब है, और मिक्सर को ले जाके किसी रिपेयर करने वाले को दिखाते हैं। वो 2 4 500 1000 रुपए उससे ऐंठ लेता है, बल्कि उसमें खराब कुछ नहीं होता है। तो वो ले लेता, कहता हाँ भाई हो गया ठीक, ले जाइए इसको। तो वो लेके घर पे आते हैं और फिर चलाते हैं तो फिर हमिंग आ रही है। तो वो प्रॉब्लम जो होती है वो हमारी सेटिंग से हमिंग की प्रॉब्लम होती है। तो मैं इस वीडियो में आपको वो सेटिंग बताऊंगा, यदि उस सेटिंग को करने पे आपकी हमिंग आ रही है तब आप किसी प्रकार की रिपेयर उसमें करवाएं, नहीं तो आप बिल्कुल भी ना ले जाएं, नहीं तो आपके फालतू के पैसे लगते रहेंगे और आपकी हमिंग कभी खत्म नहीं होगी। कई भाई का कमेंट ये रहता है कि मैं ले गया लेकिन उसकी मेरी खत्म नहीं हो रही है एम्पलीफायर की हमिंग, या मिक्सर से हमिंग खत्म नहीं हो रही। तो मिक्सर हमिंग कर रहा है, एम्पलीफायर हमिंग कर रहा है, लेकिन आप सेटिंग गलत कर रहे हैं, इससे आपके सिस्टम में हमिंग आ रही है। तो आपको सेटिंग सही करना है। अब सेटिंग सही कैसे करना है, मैं वीडियो में आपको एक एक स्टेप बताऊंगा। बहुत सारी चीजें होती हैं जिनसे हमिंग आती है, तो वो सेटिंग आपको वीडियो में ठीक करना है। और यदि वो आप सेटिंग ठीक कर ले गए तो आपके सिस्टम से 99% हमिंग आ ही नहीं सकती। चाहे आपने कोई भी कचरा लगा के रखा हो, चाहे कोई भी एम्पलीफायर हो, कोई भी मिक्सर हो, लेकिन हमिंग नहीं आएगी। आप ट्राई करके देख लेना, मैं जो सेटिंग बता रहा हूं वो सेटिंग करना। और यदि आपके सिस्टम से हमिंग आ जाए तो आप कमेंट करके हमसे कह सकते हैं कि मैंने आपकी सिस्टम की जो आपने बताई वो सेटिंग की, वो फिर भी हमिंग आ रही है। तो ये हमिंग की 99 प्रॉब्लम आपकी 100% सॉल्व हो जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चलते हैं वीडियो में, हम देख लेते हैं हमिंग के लिए हमको मिक्सर में कैसी सेटिंग रखनी है, एम्पलीफायर की कैसे सेटिंग रखनी है। तो इन सारी चीजों को आप चल के मिक्सर पे देखेंगे कि क्या चीज को आपको कैसे करना है ताकि आपके सिस्टम से हमिंग ना आए। तो चलते हैं वीडियो पे, उसको देख लेते हैं। दोस्तों अब आ गए हम सिस्टम पे, तो अब सिस्टम से आपको चल के दिखाते हैं कि किस प्रकार से इसकी जो हमिंग है वो कैसे खत्म होगी। तो इसलिए यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे दो एम्पलीफायर लगाए गए हैं, और जिस एम्पलीफायर में बेस और ट्रेवल का वॉल्यूम होता है तो उसका आपको ध्यान रखना है। जैसे आपने मान लीजिए यहाँ पे इसका बेस है, आपका जो सिस्टम से हमिंग आ रही है, तो आपको कुछ नहीं करना है। आपको हल्के से, जैसे मान लीजिए आप यहाँ तक चला रहे थे या यहाँ तक चला रहे थे, इसको हल्का सा कम करना है। और जितने भी एम्पलीफायर लगे हैं जिसमें बेस टेबल का वॉल्यूम है, उसको भी आप हल्के से कम कर देंगे। ज्यादा कम नहीं करना है, आपको हल्का सा कम करना है। यहाँ से कम कर देंगे। अब पहुंचेंगे हम अपने मिक्सर पे। मिक्सर पे मान लीजिए आपने यहाँ पे आपने क्या लगाया हुआ है, यहाँ पे ढोलक का बेस लगाया हुआ है। यहाँ ढोलक का बेस लगाया गया है, तो यहाँ पे बेस के वॉल्यूम को हम देख लेंगे कि यहाँ पे जो बेस का वॉल्यूम है हमारा ज्यादा तो नहीं है। तो इसमें देख लीजिए ये हाई है, ये मिड फ्रिक्वेंसी है और ये लो फ्रिक्वेंसी है। तो लो फ्रिक्वेंसी को हल्का सा कम कर दीजिए। हल्का, ज्यादा कम नहीं करना है कि आपने एकदम से कम कर दिया, तो इसको हल्का सा कम करिए। और यदि, क्योंकि ढोलक का बेस वाला बोलेगा भाई आपने बेस कम कम कर दिया, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आप एम्पलीफायर से बेस कम कर चुके हैं, यहाँ से भी कम कर चुके हैं। तो इसे यहाँ से हल्का सा कम कर दीजिए। हल्का सा कम करेंगे और यहाँ पे जो गेन है हमारी, गेन को हम कम कर देंगे। जितनी भी गेन थी उससे हम कम करेंगे, यानी 25% गेन लेके चलना ज्यादा बेस्ट रहता है। तो 25% यानी इतनी आपको गेन लेना है, इससे आगे गेन आपको कहीं लेने की कोशिश भी नहीं करना, नहीं तो इससे आपकी साउंड क्वालिटी खराब होती है। तो इसके बाद अब जब आप गेन कम करेंगे तो आपको वॉल्यूम की जरूरत पड़ेगी। तो आप वॉल्यूम यहाँ से, जैसे मान लो आप यहाँ पे चला रहे थे, आपको वॉल्यूम की जरूरत पड़ रही है, तो आप यहाँ से वॉल्यूम को बढ़ा देंगे। गेन क्योंकि आपने कम कर दी है, तो यहाँ से वॉल्यूम आपको बढ़ाना पड़ेगा। तो आपने वॉल्यूम बढ़ा दिया हल्का सा। आप इसमें जो बेस है लो फ्रिक्वेंसी, तो लो फ्रिक्वेंसी को हल्का सा हटा दिया। ठीक है, अब देखते हैं हम कि, और आपको जरूरी नहीं है कि आपके ढोलक के बेस से ही आपकी हमिंग आ रही हो। ये आपकी जो हमिंग है वो किसी भी माइक से आ सकती है, किसी गाने वाले के माइक से आ सकती है, किसी भी इंस्ट्रूमेंट से, हारमोनियम से, जो माइक, जिसमें माइक लगता है वहां से आ सकती है। तो हारमोनियम से भी आ सकती है। तो यहाँ जैसे मान लीजिए आपने हारमोनियम इस पे लगाया हुआ है, तो इस पे आपने हारमोनियम का बेस भी ध्यान रखना कि इसका हम कम कर दें। हारमोनियम लगा था तो इस पे बेस, इस पे भी कम करें। इसको बेस आपको देने नहीं है, वैसे इतना देना चाहिए 25%, लेकिन अगर कोई लेता है कि हाँ बेस बढ़ाइए हारमोनियम में, तो देना पड़ता है। तो उसको आप हल्का सा कम कर दीजिए, जितना भी दिया है उतना हल्का सा कम कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो उस बेस को हल्का सा हटा देंगे। तो इस तरह से आपने इसको बेस को कम कर सकते हैं। और देखिए माइक पे जितने भी माइक गाने वालों के लगे हैं, गाने वालों को जिसमें ओपन माइक लगा होता है उनको देखना है। तो सबसे आपको जितना भी बेस है सबको हल्का हल्का बेस सबसे हटा देना है। हल्का हल्का बेस जितना भी जिसमें बेस था उससे सबको हटा दीजिए। ठीक है, तो बेस जहां पे भी आपको ने जैसा दिया था,
तो जिस पे देख लीजिए, जिस पे ज्यादा बेस होगा उस पे हमिंग आ सकती है, तो इसलिए पहले तो हटाइए उसी को, और उसके बाद नहीं जा रही है तो इसको थोड़ा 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 बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा इनको भी हल्का हल्का कम कर देंगे, तो जिससे आपके उसमें ज्यादा अंतर भी नहीं आएगा साउंड में, और आपका जो हमिंग है, क्योंकि थोड़ी सी ही यदि बेस ज्यादा होगा तो उतनी से हमिंग आने लगेगी। इसलिए आपने जैसे वॉल्यूम इतना है तो आपने इतना कर दिया, तो इससे ही हमिंग खत्म हो जाएगी, तुरंत खत्म नहीं होगी, लेकिन आपके 10-20 सेकंड बाद हमिंग खत्म हो जाएगी। आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा 10-20 सेकंड का, इतना कर दीजिए, रुकिए थोड़ा, देखिए 10-20 सेकंड हमिंग खत्म हो रही है कि नहीं, इतना करिए और रुक जाइए, थोड़े 10-20 सेकंड के लिए रुक जाइए, इसके बाद वो हमिंग खत्म हो जाएगी। ऐसा नहीं कि आप करते जा रहे करते जा रहे करते जा रहे, तो इससे आपकी सेटिंग खराब हो जाएगी। और तो हल्का सा आपको करना है, रुकना है, फिर हल्का सा इसको करना है, फिर रुकना है, तो इससे आपको ये भी मालूम चल जाएगा कि हमारे किस चैनल पे हमिंग आ रही थी, आपने किसको घुमाया, वो ये इससे हमिंग हमारी बंद हो गई। तो उस चीज का आपको ध्यान रखना है कि उस पर हमको ज्यादा बेस नहीं देना है। तो इसलिए ऐसे आप इसको हमिंग को खत्म कर सकते हैं। और गेन का आप ध्यान रखना कि गेन आपको 25% पे ही आपको मैनेज करना है पूरा सिस्टम, 25% से ज्यादा आपको गेन नहीं देने किसी पे। यदि जरूरत पड़ती है तो किसी पे ज्यादा या कम कर सकते हैं, क्योंकि एक दो चीजों पे तो कभी गेन देना पड़ती है, जरूरत पड़ जाती है, लेकिन आप ध्यान रखना कि इससे आगे आपको गेन नहीं देनी है। तो आपका जो सिस्टम है वो बहुत अच्छा चलेगा, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आएगी। वो आपकी जो हमिंग की प्रॉब्लम है, हमिंग की प्रॉब्लम बिल्कुल आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी, कोई भी दिक्कत आपके सिस्टम में आने वाली नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। जिन भाइयों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। थैंक यू।